इथे किती मस्त डोंगर आणि या साईडने मी इथे गाडी पार्किंग केली आहे. आता सरळ फॉल्सला जाणार आहे इकडून. तो फाइनली सुंडी दबदबा है, फॉल्स को आके हम पहुँचे हैं. अभी टाइम 10 बज गया है. हमें अभी उधर जाने के लिए कम से कम 2 किलोमीटर है. 2 किलोमीटर का रास्ता तय करके सीधा फॉल्स को जाने वाला है और उधर का क्या फॉल्स सभी दिखा के आने वाला है. मैं आके पहुँचा हूँ सुंडी दबदबा के पास. साउथी ये सभी दोस्तों फाइनली मैं आके पहुंचा हूँ इधर से. अभी मेरा गाड़ी उधर पार्किंग क्या तो फ्रेंड यहाँ से मैं जा रहा हूँ और तुम किधर भी रहो थोड़ा पैसा किसी में रख के आओ, क्योंकि यहाँ पे खिस्सा नहीं मिलेगा, ATM नहीं मिलेगा और बहुत दूर जाना पड़ेगा. तो अभी बारिश नहीं है, बहुत अच्छा है. बारिश के सीजन में बहुत हालत ख़राब होते हैं. तो अभी टाइम बज गए 10:30 बज गए. तो फॉल्स को जाने के लिए अभी मेरे को 1 घंटा तो लगेगा सीधा. यहाँ से जा रहा हूँ, दिखाना चाहता हूँ उधर से साउंड आ रहा है होगा. यहाँ से लोगों को जाने के लिए सीढ़ियाँ बनाई है. तो यहाँ से ये सभी खेत है और इधर पहाड़ है. 10 रुपये लिया जाएगा क्योंकि ये तो हमारे लिए करते हैं ना. देखो ये हमको आने जाने के लिए इतना अच्छा ये प्लेटफॉर्म किया है, तो इसके लिए तो देना है. और यहाँ तो कुछ साइन बोर्ड लगे रखे हैं. यहाँ साइन बोर्ड है, बोर्ड बहुत इम्पोर्टेंट है. यहाँ इथे धूम्रपान व मद्यपान करण्यास सक्त मनाई है. प्लीज डू नॉट ड्रिंक एंड स्मोक हेयर. यहाँ दारू और सिगरेट पीने से मनाही है. तो किधर भी जाओ इस जगह ऐसे जगह पे आते हो तो ये नेचर है, तो ये हमारा है, हम इसको संभालना है. इसलिए यहाँ कौन सा भी दारू या सिगरेट नहीं है करने का. इधर देखो, इधर भी वार्निंग है. आपला जीव अनमोल आहे, जीवाला जपून मजा करा, मस्ती नको. समिती ग्रामपंचायत सुंदी, तालुका चंदगड, जिल्हा कोल्हापूर. धबधबा परिसरात प्लास्टिक वापरू नये. प्लीज डू नॉट यूज प्लास्टिक. हाँ यही तो सब अच्छा है भाई. ऐसे जगह पे क्या करते हैं लोग, गंदगी करते हैं. अरे घर से लाते हो वो प्लास्टिक या कचरा तो बैग में ही डालने का. या ऐसे जगह पे ये हमारा ये है, नेचर है, इसको संभालना हमारा काम है. और ये देखो यहाँ से दोस्तों आज भी बहुत अच्छा सीन है इधर और बहुत अच्छा है इधर प्लेस. तो यहाँ आने से पहले ज़रा आराम से आना और घर में कुछ जो बता के आने का ऐसा ही मत आओ, क्योंकि पैर फिसलने का जगह रहता है. यहाँ से सीढ़ी बनाई है दोस्तों, बहुत ज़रा रिस्की है. जैसे वाटरफॉल दिख रहा है, आराम से जाने का सीढ़ी बनाए हैं. और मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक भी जरूर करना दोस्तों. ये देखो ओह सॉरी यार, स्लाइड फिसला ऐसा देख के जाने. ये देखो यहाँ से झरना है, ये पूरा वाटरफॉल है और नीचे बह रहा है. और यहाँ से ऊपर से ऐसा चलने का सीढ़ी है, तो ये सीढ़ी से ऊपर जाने का और आने का. मैं अंदर तो नहीं जाऊंगा, लेकिन आज तो बहुत मन खुश हो गया. वो देखो वो पूरा उधर से पानी आ रहा है और यहाँ से पूरा झरना है.
यहाँ फोटो खींचने के लिए बड़ा सा पत्थर है, लोग शायद इधर चढ़ के फोटो भी खींचते होंगे। ये देखो, ये बहुत अच्छा है सीन है। तो ये पत्थर बहुत बड़ा है, लोग यहाँ से चढ़ते होंगे शायद। और यहाँ से ये मेरा आज का दूसरा वाटरफॉल्स है। यहाँ से चढ़ने का जगह है, यहाँ से भी आने का जगह है, और यहाँ से भी आने का जगह है। तो शायद किसी जगह पे गलती नहीं करने का, क्योंकि यहाँ पैर फिसलने का ये रहता है। तो उधर से जो वो पानी का झरना गिर रहा है ना, वहाँ से वहाँ तो पत्थर भी गिर सकते हैं। वाह कितना मज़ा भाई लोग। ये है वो वाटरफॉल्स, ये सुंदी वाटरफॉल्स है। बेलगाम से नज़दीक है, और इतना ही 30 किलोमीटर है। यहाँ से बहुत मज़ा आता है, मज़ा भी आ रहा है घूमने में। और हमारी जगह भी ऐसा देखने को मिलता है, तो क्यों नहीं आने का एक बार। ठीक है, तो अच्छा लग रहा है। ये पूरा व्यू दिखा रहा हूँ यहाँ से। तो पीछे में ना उधर भी एक झरना गिर रहा है, और ये यहाँ से ऊपर होगी, यहाँ से आ रहा है। वाह क्या सीन है भाई, वाह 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 वाह, बहुत अच्छा है। तो इधर मैं इधर ही इसको ही लगा के रखा है गड़बड़ से, और वाटरफॉल्स हो गया था बहुत ज़रा। फाइनली मिल गई चाय, यही इम्पोर्टेंट है। मैं पहले भी बोला था मेरे पहले व्लॉग में, चाबी गुम नहीं होने का इसी जगह पे, नहीं तो दूर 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 तक कहाँ तुमको ये नहीं मिलेगा मैकेनिकल। वहाँ से मैं इधर हैंडल लॉक किया है, हैंडल लॉक निकाल के भी खोल के जाने को नहीं होता। दोस्तों फाइनली मेरा चाबी मिल गया है मेरे को। बहुत डर गया था, फॉल्स में आया था, और ऐसा पूरा जंगल एरिया में यहाँ चाबी गुम होना बहुत तकलीफ दे हो सकता है। अभी जान में जान आ गई दोस्तों, मिल गया चाबी। बहुत खुश हो। और इससे भी एक 15-20 दिन के पहले मैं एक वाटरफॉल्स को गया था, उसका नाम था कितवाड़, और वहाँ भी जाके आपको दिखाया मैं फॉल्स कैसा है। और उधर के लोग भी बहुत अच्छे हैं, और फॉल्स भी है, डैम भी है, और पेड़ भी है। वो सभी देखने का भी उधर बहुत अच्छा मिलता है। और इस जगह पे क्या नहीं, ज़्यादा लोग तो नहीं है, फॉल्स छोटा है लेकिन बहुत अच्छा है। और यहाँ से भी जाने का रास्ता है, ये पानी है पूरा। और ये हमारे आने जाने के लिए जब भी बारिश रहता है ना, तभी ये पुल पानी भरता है यहाँ से। तो यहाँ से जाने आने के लिए गांव के लोगों ने ये बनाया है। और जब जाओ यहाँ 10 रुपये क्या ज़्यादा नहीं है, इतना पे करो। उसके वजह से मेरे को, मैं डर के घर भाग के जा रहा था। मेरा चाबी गुम हो गया था दोस्तों। ये देखो, ये ऐसा स्टेप है, और यहाँ से पानी जा रहा है। तो यहाँ से पैर फिसलने का चांस भी बहुत रहता है, ज़रा संभल के जाओ। और घुटना टूटा, पैर टूटा तो हमारे नुकसान हो जाएगा। ये बना है आने जाने के लिए, और यहाँ से पूरा सीढ़ी है यहाँ से। अभी फॉल्स में जाके थोड़े बहुत फ़ोटो निकालूंगा, और यहाँ आने जाने के लिए बहुत मज़ा आ रहा है। और यहाँ से सामने ही है वाटरफॉल्स, ये साइड पे मैं दिखा देता हूँ। ये देखो, ये वाटरफॉल्स ऐसे ऊपर से गिरा। और मैं वो साइड को भी ऊपर भी बोलने वाला हूँ, यहाँ से जाने का रास्ता है, लेकिन ज़्यादा नजदीक नहीं जाने का। ज़्यादा नजदीक गया ना, साइड से चलते नीचे गिरने से कुछ नहीं हो सकता
ऐसा बैरिकेड लगाया है, ये साइड भी है और ये साइड भी है। हाँ। मैं उधर कुछ लोग दिख रहे हैं, तो उनके साथ मैं मेरा एक फ़ोटो और सेल्फी मारने को मैं बोलूँगा उनको। हाँ, अच्छा है, बहुत पसीना पसीना हो गया है। हाँ, देखो ये वाटरफॉल है। तो पूरा इधर दिखाना चाहता हूँ, पूरा पहाड़ी है यहाँ से, और ये साइड पे भी पहाड़ है, ये यहाँ से झरना गिर रहा है और यहाँ से भी झरना गिर रहा है, तो पूरा नीचे से ऊपर तक।
जागा आहे. हे पाणी का नाही सरळ वॉटरफॉल आहे, एकदम नॅचरल, एकदम प्युअर आहे इथून. हो. आणि मी काय जास्त तिकडे आत जात नाही, धोका आहे. इथून जवळ जाण्याचा प्रयत्न करून मी थोडा आलेलो आहे. मी पाणी झाले इथून तिकडं ह्याच्या पुढे नॅचर एकदम आहे, एकदम थंड आहे. आणि इकडे सगळं पाणीच पाणी आहे. पाय निसरून पडू शकतोय. कुठं पण जात असाल तर केव्हा पण आरामचा सेफ जा आणि आराम सफर करून या. इथून धबधबा पडत आहे तो तिथं आहे. दिसलं का मित्रांनो? आता मी वॉटरफॉलच्या टॉपवर जायला आहे वरती. हेच पाणी का नाही तिकडे दिसायला ते पूर्ण डॅम आहे. तुम्हाला दाखवू शकतो दिसत नाही, पण माझ्या पाठीमागे दिसायला असेल तुम्हाला. माझ्या पाठीमागे दिसायला असेल लास्ट वरतीकडे पूर्ण डॅम आहे. ते पाणी का नाही पूर्ण डायरेक्ट पुढे जातं आणि हे सगळ्यात टॉपवरती आहे मी. आणि हेच पाणी का नाही सरळ ते वॉटरफॉलचं जात आहे. पुढे इकडनं असं आहे नेचर असं. जास्त जवळ जाऊ शकत नाही. मित्रांनो, अशा ठिकाणी जरा यायचं रिस्कीच आहे. अशा ठिकाणी एकदम पाय घसरण्याचा चान्स जातो जास्तीत जास्त. तर अशा ठिकाणी मध्ये अजिबात येऊ नका तुम्ही. जर इथं निसरणारे पाय ओले राहतात त्याच्यामध्ये जरा पाय घसरला की सरळ खालती डायरेक्ट वरतीच. मग एवढी रिस्क नको घेऊ आणि आराम जा आणि आराम या. मी आता इकडे इथून चाललो आहे. ते मी सरळ आता घराला वॉटरफॉलचं तुझा बघून पण आलो. मस्त आहे, एकदम नॅचरल आहे, सनसेट पॉईंट आहे. आणि माझ्या चॅनलला सबस्क्राईब करा, लाईक करा आणि फॉलो बी करा. हा मित्रांनो, लास्ट टॉपपर्यंत जाऊन आलो मी. खरं तेवढ्या जवळ जायचं नाही, कारण काय पण होऊ शकतं आहे, ॲक्सिडेंट होऊ शकतं आहे. अशा ठिकाणी मग पाय सरकण्याची चांगली शक्यता राहते.